जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनकी गाड़ियों का पापड़ बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी का लगता है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है, मैं उसे पास कर दूंगा, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 3 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में जय श्री राम लिख दो। और इसका तो पापड़ बन गया।